हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शोएब और आप देख रहे हैं शोएब ऑटो सॉल्यूशन। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये हीरो होंडा का एच एफ डिलक्स है, श्री डिलक्स। एच एफ डिलक्स एक ही होता है लगभग। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, सबसे पहले आप लोगों को प्रॉब्लम दिखा देते हैं। क्या हुआ था कि इसका टाइमिंग चेन जो फ्रेंड्स नया डाला हुआ था, और टाइमिंग चेन मतलब सब कुछ रोलर वगैरह सब कुछ नया डाला हुआ था। और क्या हुआ था कि गाड़ी जो है फ्रेंड्स, टाइमिंग चेन जो बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा था, स्प्रिंग की वजह से हो। तो फ्रेंड्स स्प्रिंग के वजह से हो या फिर कुछ और वजह से यहाँ पे क्या होता है, मेरे को ज़्यादातर लगता है कि स्प्रिंग की वजह से हुआ, क्योंकि इसके स्प्रिंग दिखा देते हैं कि कौन सा स्प्रिंग लगा हुआ था। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये पिद्दी सा स्प्रिंग लगा हुआ था, मतलब टाइमिंग चेन को टाइट करने के लिए। तो आप लोग को पता ही होगा कि कौन सा स्प्रिंग लगा हुआ रहता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस टाइप का स्प्रिंग जो है लगा हुआ रहता है। अगर नया टाइमिंग चेन रहेगा, सब कुछ बढ़िया रहेगा, तो कुछ इस तरह का टाइमिंग स्प्रिंग जो है फ्रेंड्स लगा हुआ रहेगा। तो यहाँ पे नहीं था, यहाँ पे इस केस में फ्रेंड्स कुछ उल्टा था, कुछ इस तरीके से स्प्रिंग लगा हुआ था। तो टाइमिंग चेन बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा था। मेन प्रॉब्लम जो था, टाइमिंग चेन बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा था। तो कस्टमर मेरे